الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صبغة الله ومن أحسن من الله صبغة صدق الله العظيم قال النبي صلى الله تعالى عليه وآله وسلم الإحسان أن تعبد الله كأنك ترى فإن لم تكن ترى فإنه يراك أو كما قال عليه الصلاة والسلام صدق الله وصدق رسول الله صلى الله تعالى عليه وآله وسلم غوث اعظم بمن بے سر و ساما مدد قبلہ دین مدد کعبہ ایمان مدد انتظار کرم تست من عینی رائے خدا جو و خدا بین و خدا دا مدد بیزاروں کے ذرے جھڑ کر تیری پیزاروں کے تاج سر بنتے ہیں سیاروں کے ہم سے چوروں پہ جو فرمائیں کرم ہم سے چوروں پہ جو فرمائیں کرم خلعت زر بنے پشتاروں کے اور تن من دھن تیرے قدم پر وارے تن من دھن تیرے قدم پر وارے کیا نصیبیں ہیں تیرے یاروں کے اور صدق و عدل و کرم و ہمت میں صدق و عدل و کرم و ہمت میں چار سو شہریں ہیں ان چاروں کے چار سو شہریں ہیں ان چاروں کے اور بحر تسلیم علی میدان میں بحر تسلیم علی میدان میں سر جھکے رہتے ہیں تلواروں کے سر جھکے رہتے ہیں تلواروں کے تو کیسے آقاؤں کا بندہ ہوں رضا بول بالے میری سرکاروں کے آج کی یہ محفل سید بابا رحمت اللہ علیہ کے عرس سراپا قدس کے موقع پر عظمت اولیاء کے حوالے سے انعقاد پذیر ہے اسی مناسبت سے آیہ کریمہ کے ایک حصے کی اور حدیث مبارکہ جسے حدیث جبریل کہتے ہیں اس کے بھی ایک حصے کی تلاوت کرنے کا شرف حاصل کیا گیا ہے اللہ کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی حق کہنے اور آپ سب کو حق سن کر اس پر عمل کرنے اور اسے عام کرنے کی توفیق عطا فرمائے ولایت یعنی اللہ کی دوستی اللہ تبارک و تعالیٰ کا قرب یہ اتنی بڑی نعمت ہے کہ اس نعمت کی عظمت اور بزرگی کا اندازہ نہیں لگایا جا سکتا اس لیے کہ کسی کی عظمت کا اندازہ لگانا ہو تو لوگ کہتے ہیں کہ دیکھو فلاں سے میرا تعلق ہے اور فلاں میرا دوست ہے اگر بہت کسی پڑھے لکھے کا نام لیتے ہیں کہ وہ میرا دوست ہے تو اس کی ڈگری نہیں دیکھی جاتی اس بہت بڑے کا جس کا نام لے لیا گیا دوستی کے حوالے سے اندازہ ہوتا ہے کہ ارے فلاں اتنا بڑا ڈگری والا اتنا بڑا علم والا اتنا بڑا پیسے والا اتنے بڑے مقام والا اتنے بڑے مرتبے والا یہ اس کا دوست ہے اللہ اکبر تو پھر اس سے پتا چلتا ہے کہ وہ اس کا دوست ہے اور یہ اس کا دوست ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ انسان کیسا ہوگا پھر اس کو نہیں دیکھا جاتا وہ جس کا دوست ہے اس سے اندازہ لگایا جاتا ہے میرے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پیارے دیوانوں اندازہ کریں اگر کسی بظاہر ایک
बंदा जिसके पास दुनिया की स्कूल कॉलेज यूनिवर्सिटियों की डिग्रियां हैं, अगर कोई उसका दोस्त बन जाए, अगर किसी के पास दुनिया का फना होने वाला माल है, अगर कोई उसका दोस्त बन जाए तो लोग उसको रश्क की नजर से देखते हैं, लोग उसको हैरत की नजर से देखते हैं। मगर अल्लाह अकबर, जिस खुशनसीब इंसान को अल्लाह की दोस्ती का मकाम मिल जाता है, अल्लाह की दोस्ती का मर्तबा मिल जाता है और वो अल्लाह के रंग में रंग जाता है, फिर उस बंदे की शान का आलम क्या होता होगा, फिर उस बंदे की अजमत का आलम क्या होता होगा। हम जिस दौर के अंदर अपनी जिंदगी को गुजार रहे हैं, ये दौर फितनों का दौर है। अल्लाह अकबर, फितने ऐसे बरसते हैं, यूं लगता है जैसे काली घटाओं के अंदर बारिश हो रही है। कोई अजमते अंबिया का मुनकिर है, कोई अजमते औलिया का मुनकिर है, कोई अजमते अहलुल बैत का मुनकिर है, कोई अजमते सहाबा का मुनकिर है। अल्लाह अकबर, इस तरीके से इंसान मुख्तलिफ फितनों का शिकार है। अल्लाह अकबर, ऐसा लगता है कयामत करीब से करीब तर है, ईमान बचाना मुश्किल होता जा रहा है। अल्लाह अकबर, दिन ब दिन लोग अपने अक्ल के तराजू पर वलियों की करामत को परखते हैं और उनका दिमाग अगर रहनुमाई करता है कबूल करते हैं, वरना फिर औलिया अल्लाह के मकामात को कहानी किस्से और फरसूदा कहानियां कह के नजरअंदाज करते हैं। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, लोग ये कहते हैं, आज लोग कहते नजर भी आते हैं, ये कैसे हो सकता है कि एक बंदा नजर उठाए और बारिश का नुजूल हो जाए, एक बंदा ये करे और फिर ये हो जाए, और किसी की दुआ से तकदीर बदल जाए, किसी के इशारे अबरू से तकदीर बदल जाए, ये कैसे हो सकता है। एक बात मैं आपसे अर्ज करना चाहता हूं, अगर मेरी कौम के जवान समझने के लिए आए हैं, एक बात याद रखना, एक बंदा वो होता है जिसको समझने का एक तजस्सुस होता है, तहकीक का उसके अंदर जो है वो शौक होता है, इल्म में इजाफे का उसके अंदर एक तड़प होती है, तो वो समझने दलीलें सुनकर समझता है। लेकिन एक शख्स ऐसा है कि जिसको समझना ही नहीं है, जिसको मानना ही नहीं है, अल्लाह हु अकबर, वो वक्त बर्बाद करता है। जैसे मिसाल के तौर पर आप समझें कि लोग कहते हैं आखिर वली बेटा कैसे दे सकता है, वली के जरिए से रोजी कैसे मिल सकती है, वली के जरिए से तकदीर कैसे बदल सकती है, ये तो अल्लाह का काम है, अल्लाह के सिवा कोई नहीं कर सकता। याद रखें, अल्लाह अल्लाह है, उसकी रुबूबियत का इनकार नहीं, उसकी अजमत का इनकार नहीं, उसकी बुजुर्गी का इनकार नहीं, लेकिन एक मिसाल के जरिए से आपको समझाने की कोशिश की जाती है। मिसाल के जरिए से यूं समझें कि एक लोहे का टुकड़ा लेकर आप किसी आग के अंदर डाल दें, आप बताएं क्या लोहे का कलर जो है वो सुर्ख होता है? हरगिज नहीं। अल्लाह हु अकबर, लेकिन आग में डाल दिया, घंटे दो घंटे चार घंटे आपने उस लोहे को आग में रखा, अब आप मुझे बताएं क्या कोई उसको हाथ से पकड़ सकता है? किसी के अंदर हिम्मत है हाथ से पकड़ने की? पूछो लोगों से, क्या लोहा किसी को जला सकता है? क्या लोहा गर्म होता है? क्या लोहा लाल होता है? क्या लोहा कपड़े को आग लगा सकता है? नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं है। लोहा जलाने वाली चीज का नाम नहीं है, लेकिन चंद घंटे उसको आग में रखा गया, आग से उसको कुर्बत हो गई, आग से उसको दोस्ती नसीब हो गई और वो आग का दोस्त बन गया, तो आग ने अपना रंग उस लोहे पर चढ़ा दिया। अब जो काम आग करती थी वो काम लोहा करेगा, तो क्या लोहा आग हो गया या आग लोहा हो गई? नहीं, आग हमेशा आग ही रहेगी, लोहा हमेशा लोहा ही रहेगा। आग कभी लोहा नहीं बन सकती, लोहा कभी आग नहीं बन सकता। बस इतना हो गया, आग का रंग लोहे पे चढ़ गया, तो जो काम आग करती नजर आती थी आग की दोस्ती की बरकत से, वही काम लोहा करता नजर आ रहा है। बिला तमसील, जब आग का रंग ये असर दिखाता है तो अल्लाह का रंग क्या असर दिखाता हो? अल्लाह रब्बुल इज्जत इरशाद फरमाता है, सिबगत अल्लाह वमन अहसनु मिनल्लाह सिबगा। अल्लाह के रंग में रंग जाओ, अल्लाह के रंग से बेहतर किसका रंग? अरे जब आग के रंग का ये हाल है तो अल्लाह के रंग की शान का आलम क्या हो? अल्लाह के रंग, फिर जब अल्लाह किसी को अपने रंग में रंग देता है तो फिर शेख अब्दुल कादिर जिलानी जैसी हस्तियां, गरीब नवाज मोइनुद्दीन अजमेरी जैसी हस्तियां,
बाबा फरीदुद्दीन गंजे शकर जैसी हस्तियां, साबिरे कलियर जैसी हस्तियां, मखदूम अशरफ जहांगीर सिमनानी जैसी हस्तियां, हजरत सैयदना शेख अहमद कबीर रिफाई जैसी हस्तियां, इसी तरह से अल्लाह अकबर हजरत सैयदना मसूद सालार गाजी जैसी हस्तियां, ये हस्तियां हमें नजर आती है और फिर वो कायनात में तसर्रुफ करते नजर आते हैं। उनके शान अबरू से कभी बारान रहमत का नजूल होता है। ये शिर्क कहां है? इसमें शिर्क की गुंजाइश कहां है? मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, और रोजे अव्वल से लेकर आज तक वली और विलायत के डंके बज रहे हैं। लोग कहते हैं सिहा से बात करो, लोग कहते हैं हम नहीं मानते याफई के इमाम याफई की रौजुर रियाहीन को। न मानो, मनवाना तो किसी की जिम्मेदारी नहीं है। कोई कहता है इमाम गजाली के हयाउल उलूम को नहीं मानते, ना मानो, आपकी अपनी मर्जी। का सिहा की बात करो, बुखारी मुस्लिम की बात करो, तो चले उसी को ले लो। अगर बुखारी मुस्लिम की बात है तो उसी को ले लो। मशहूर रिवायत है और हदीस मुबारका और अल्लाह के कलाम की खसूसियत यह है, अगर आपकी अब तवज्जो, बहुत तवज्जो से आप सुन रहे हैं माशाल्लाह, लेकिन जरा गौर करने की बात है। हुजूर अलैहिस्सलाम की हदीस और अल्लाह का कलाम, इसकी खसूसियत यह है कि उसको जितनी गहराई से देखोगे उतने मानी का नुजूल आपके दिल पर होता नजर आएगा। अल्लाह का कलाम तो फिर अल्लाह का कलाम है, बगैर किनारे का समंदर है, बहरे बेकरा हैं। बल्कि इमाम अब्दुल वहाब शारानी तो यहां तक लिखते हैं कि कुरान का नुजूल बंद हो गया है, कुरान का नुजूल, कुरान की अबायत नाजिल नहीं हो सकती, इसलिए कि साहेब कुरान जाहिरी तौर पर दुनिया से तशरीफ ले जा चुके, इसलिए कि नाजिल किस पर हो। कोई है ऐसा दिल वाला जिसका दिल इस बात का मुतहम्मिल हो कि वो कुरान के बार को उठा सके? कुरान तो मुकम्मल है, नाजिल हो चुका, अब ना नुजूल के लिए कुछ बचा है और ना ऐसा दिल मौजूद है। अरे कुरान की शान तो ये है, लव अनजलना हाजल कुरान अला जबल लरायता खाशियम मुतसद्दियम मिन खशियतिल्लाह, अगर इस कुरान को पहाड़ पे नाजिल किया जाता तो पहाड़ रेजा रेजा हो जाता। जिस कुरान के बार को पहाड़ नहीं उठा सकता, उसके बार को कलबे मुस्तफा ने उठाया। मुस्तफा जाने रहमत के दिल की शान का आलम क्या है? तो नुजूल कुरान बंद हुआ है, लेकिन मानिए नुजूल कुरान अब भी आशिकों के दिल पर हो रहा है। जिनका रिश्ता कुरान से है, जिनका रिश्ता कुरान और साहिब कुरान से है, उनके दिलों पर कुरान के मानी का नुजूल। और इसी तरह से साहिब कुरान से जिनका रिश्ता मजबूत है, उनकी हदीसों से निकात की बारिशें अब भी मोमिनों के दिल पे हो रही है। लोग कहते हैं ये कैसे हो सकता है? मैंने कहा जब गालिब और इकबाल के अशआर के इतने माना हैं कि गालिब का एक शेर पढ़ दो तो फला यूनिवर्सिटी का प्रोफेसर वो अलग मतलब बयान कर रहा है, वो अलग मतलब बयान कर रहा है, वो अलग। मैंने कहा जब बंदे के कलाम में इतने माना है तो फिर खालिक के अल्लाह के कलाम के कितने माना हो सकते हैं? और फिर उसका महबूब जिसके कलाम की शान ये है, वो सुखन है जिसमें सुखन ना हो, वो बयां है जिसका बयां नहीं। अल्लाह अकबर, मैं निसार तेरे कलाम पर या रसूल अल्लाह। मेरे इमाम कहते मैं निसार तेरे कलाम पर, मिली यू तो किसको जबान नहीं, वो सुखन है जिसमें सुखन ना हो, वो बयां है जिसका बयां नहीं। फुसा अरब के बड़े बड़े तेरे आगे यूं है दबे लचे, कोई जाने मुंह में जबान नहीं, नहीं बल्कि जिस्म में जान नहीं। अगर लोग कहते कि अजमत औलिया सिहा से पढ़ो, फिर सिहा से पढ़ो। आइए, आपने बार बार इस हदीस को सुना है, इस तनाजुर में भी सुनिए। इसको लोगों ने आम तौर पर तौबा के बाब में बयान किया है। अभी मैं अर्ज करूंगा तो आपको समझ में आएगा, लेकिन फकीर के अल्फाज के जामे में रिवायत का मफहूम सुने।
कहते हैं हदीस पाक है, अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलातु व तस्लीम ने खुद बयान फरमाया, मफ़हूम पेश कर रहा हूं, कि एक शख्स था बनी इसराइल में, ये सिहा में मौजूद है, सिहा सित्ता में, बनी इसराइल में एक शख्स था, उसने 99 लोगों का कत्ल किया था, 99 लोगों का कत्ल। एक इंसान का अगर कत्ल करें तो हदीस पाक में आता है कि कातिल जन्नत की खुशबू भी नहीं पा सकता, और कुरान ने कहा कि वो हमेशा जहन्नम में रहेगा। इस हमेशगी को हमारे फुकहा ने फरमाया कि अगर वो कत्ल को हलाल जानता है तो हमेशा जहन्नम में रहेगा, और हलाल नहीं जानता है तो एक तवील मुद्दत को हमेशा कह दिया गया, तवील मुद्दत, बहुत दिनों तक, बहुत अरसे तक कातिल जहन्नम में रहेगा। बल्कि चिड़िया का जो कातिल है उसके भी फराइज और नवाफिल रद्द करने की बात की गई है, जो चिड़िया का कातिल हो उसके भी आमाल बर्बाद करने की बात की गई, जिसको फकीह अबुल्लाह समरकंदी ने अपनी किताब कुर्रतुल उयून के अंदर लिखा है, जिसको तफसील जानना है उस तरफ रुख करें, लेकिन चूंकि मुझे बहुत सारे अनावीन दिए गए मैं सबकी तरफ मुख्तसर मुख्तसर बात करके आगे बढ़ना चाहता हूं, और शायद एक घंटे का वक्त ही हमारे पास है। अल्लाह इस वक्त में बरकत दे, अनावीन की कसरत और वक्त की किल्लत, अल्लाह पाक इसमें बरकत अता करे। तो 99 कत्ल उसने किया, कातिल पर जन्नत की खुशबू भी हराम, जहन्नम के अंदर बहुत अरसे तक उसको रहना है और बहुत दर्दनाक उसको अजाब है। बल्कि जिस अंदाज से उसने किसी को कत्ल किया है, जहन्नम में उसी अंदाज से उस कातिल को कत्ल किया जाएगा। आकाए करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान का मफहूम है कि उसने 99 कत्ल किया तो कत्ल के बाद उसने सोचा कि चलो सुधर जाना चाहिए, इसलिए कि जिंदगी में एक मोड़ ऐसा आता है कि इंसान सुधरने की कोशिश करता है, और सुधरने वाले को मौका देना ये बहुत अच्छी बात है। कोई बंदा किसी भी जुर्म से अगर पलटना चाहे तो उसको पलटने का मौका देना चाहिए, लेकिन कुछ लोग ऐसे होते हैं कि कुदरत की तरफ से तो मौके खुले हैं, लेकिन इंसान उस रास्तों को बंद करने की अपनी दानिश में कोशिश करता है। ऐसे तंग नजर लोग हर दौर में रहे हैं, ऐसे ही हुआ, वो शायद किसी तंग नजर से मिल गए, उसने कहा कि मैंने 99 कत्ल किए हैं, अब मैं तौबा करना चाहता हूं, क्या करूं। उसने कहा इतनी कितने कत्ल करके अब तू जो है वो तौबा की तरफ जाना चाहता है, तेरी तौबा कोई कबूल नहीं होगी, और ये और वो जो भी उसने कहा मैं बतौर मफहूम पेश कर रहा हूं। अल्लाह अकबर, जब किसी बात का मफहूम पेश करना होता है तो मजमून सामने होता है, अल्फाज की तब्दीली है, गौर फरमाएं। तो उसने सोचा जब तौबा कबूल ही नहीं, 99 पर भी जहन्नम है, 99 पर भी जहन्नम है, तो फिर ये 99 क्यों, अदद पूरा हो जाए, और फिर ऐसे जाहिदे खुश्क को जमीन पे रहने का हक क्या है, जो कुदरत के खुले हुए तौबा के दरवाजे को अपने हाथ से बंद करने की कोशिश करे, फिर ऐसों का वजूद भी जमीन पर क्यों रहे जो खुद से कुदरत के दरवाजे को बंद करना चाहते हैं। उस शख्स ने सोचा कि चलो 99 की बजाय फिर 100 का अदद पूरा करते हैं, और उसने उसको भी कत्ल कर दिया, यानी कि उसने पूरे 100 को कत्ल किया, जिसमें से ऐसा बंदा भी था जिससे मसला पूछा जाता था। अब इत्तेफाक से 100 को कत्ल करने के बाद फिर किसी साहिबे दिल से मुलाकात हुई, कहा मैंने 100 कत्ल किए, अब मैं तौबा करना चाहता हूं, क्या करूं। तो उस वक्त तो उस बंदे ने कहा, जो असल उनवान की तरफ ये, उसने कहा एक काम करो कि यहां करीब में अहलुल्लाह की बस्ती है, अल्लाह वालों की बस्ती है, अल्लाह के दोस्तों की बस्ती है, अल्लाह के यारों की बस्ती है, या यूं कह ले जिन पर अल्लाह ने अपना रंग चढ़ा दिया है उन औलिया अल्लाह की बस्ती है, उधर चले जाओ और तौबा करो, अल्लाह तुम्हें बख्श देगा। अंदाजा फरमाएं, अगर सिर्फ ये उन्वान तौबा का था तो तौबा तो कहीं भी कबूल है, इन्नल्लाह युहिब्बुत तव्वाबीन, मुझे बताओ तौबा के लिए कहीं जाने की जरूरत है, जब अल्लाह का फरमान आ चुका नहनु अक्रबु इलैहि मिन हब्लिल वरीद, अल्लाह तुम्हारी शैरख से ज्यादा करीब है, एक मकान
मकाम पर आता है। महबूब जब मेरे बंदे मेरे बारे में पूछे वहीदा साल कईबादी फैनी करीब, जब मेरे बंदे मेरे बारे में पूछे मेरा पता पूछे कि अल्लाह कहाँ है तो कह दो करीब, अल्लाह तुम्हारे करीब है। जब अल्लाह करीब है तो कहीं आने जाने की जरूरत क्या है। इससे यह भी पता चला कि कुछ लोग ये कहते हैं कि फिर अजमेर शरीफ क्यों जाते हो इतना खर्चा करके, इतना खर्चा करके बगदाद शरीफ क्यों जाते हो। हमने कहा जरा उससे भी पूछो ना कि वो भी तो किसी शरीफ की तरफ भेज रहा है। कुछ लोग कहते हैं यार अजमेर शरीफ के पैसे बचाकर किसी गरीब की शादी में दे देना चाहिए, तो मैंने कहा मदरसे की दस्तारबंदी का पैसा बचाकर भी किसी गरीब की शादी में दे देना चाहिए, उसमें वीर सौ सौ हार एक एक खतीब को क्यों पहने पहने। हालांकि हमारे यहां ऐसा नहीं होता, हमारे उलमा तो कहते हैं कि जिसको बुलाया जाता है वही जाता है, जो मना करते मैं उनकी बात कर रहा हूं। कुछ लोग कहते हैं अरे यार ये जो है उर्स पे इतना खर्चा करने की बजाय फिर कर दो किसी गरीब की शादी, क्यों करते हो ये उर्स वगैरह जलसे वलसे कुछ ना करो। हमने कहा अपना इज्तिमा भी बंद करके उसको उसकी शादियां भी उस पर भी गरीबों की शादियां करो, उर्स पे जितना खर्च होता है उससे तो बहुत करोड़ों रुपया आपके इज्तिमा पे खर्च होता है, आप तो खाड़ियां भरते हो मिट्टी भरते हो, तो जरा उसका भी उसकी भी तरफ खबर कीजिए आप। लेकिन याद रखें हम उर्स में उस खर्च की कभी ताईद नहीं करते जो नाच गानों पे खर्च होता है, जो डीजे पे खर्च होता है। हमारे उलमा ताईद उसी की करते हैं जितनी शरीयत ने इजाजत दी है। और मैं अपने जवानों से कहता हूं कोई भी मोहब्बत शरीयत की हद को तोड़ के करोगे तो वो मोहब्बत की बजाय फजीयत हो जाएगी। हम पाबंद है अल्लाह के कानून के, इसलिए हमारे यहां जब उर्स हो तो उस उर्स को देखकर लोग हमारे मजहब और मसलक से मुतासिर होना चाहिए कि औलिया अल्लाह ने जिस शरीयत पर चलकर खुदा का पता पाया है उसी शरीयत की हमें पाबंदी करनी चाहिए। लेकिन क्या करें जिहालत का दौर दौरा है, उलमा की बात लोग नहीं सुनते, जो सुनते हैं अल्लाह उनको मुबारक फरमाए, अल्लाह उनको बरकतों से नवाजे। याद रखना किसी भी बिदअत की किसी भी खुराफात की उलमाए अहले सुन्नत ने कभी ताईद की है न कभी वो ताईद कर सकते हैं। बहरहाल तो मैं अर्ज ये कर रहा था क्या अल्लाह अकबर उस साहेब दिल ने बतौर मफहूम अपने अल्फाज के जामे में कहा अल्लाह वालों की बस्ती है वहां चले जाओ। वो जैसे ही आगे बढ़ा, मुसलमानों सुनो, मेरी कौम के जवानों सुनो, मेरी बहनों तवज्जो से सुनो, अल्लाह अकबर उसने चंद कदम ही बढ़ाए थे, क्या हुआ उसकी जिंदगी मुकम्मल हो गई, उसकी जिंदगी की तकमील हो गई, उसकी जिंदगी ने वफा न की और अल्लाह वालों की बस्ती में पहुंचने से पहले उसका इंतकाल हो गया। यकीनन ये तौबा पर है, इसकी तौबा की फजीलत पर है, लेकिन और एक नुक्ते की तरफ हमें तवज्जो करना चाहिए जो बहुत वाज़े इस हदीस के अंदर मौजूद है। उसने चंद कदम बढ़ाए थे अल्लाह वालों की तरफ और उसका इंतकाल हो गया और फिर उसकी रूह निकल गई। जब रूह निकली है तो फिर अजाब के फरिश्ते भी आए हैं और अजर के फरिश्ते और जन्नत के फरिश्ते भी आए हैं। अल्लाह अकबर, अब आप अंदाजा करें फरिश्तों का ऐसा मामला तो नहीं है कि वो अपनी मर्जी से चले आएंगे, वो तो अम्र इलाही के पाबंद है, अल्लाह के अम्र के बगैर वो करते कुछ नहीं है। तो फिर ये कैसे हो गया कि अजाब और सवाब के फरिश्ते, अजर और अजाब के फरिश्ते दोनों एक जगह जमा हो जाएं? यानी कुदरत इन्हें भेजकर कुछ बताना चाहती है, हमारे जहन दिमाग को किसी तरफ मोड़ा जा रहा है। वो आए और आने के बाद उसकी रूह के बारे में वो गुफ्तगू करने लगे, इसे तो हम ले जाएंगे, इसे तो हम ले जाएंगे। और उसके बाद फिर पूछा गया, मशीयत की तरफ से सवाल हुआ, ये बताओ कि तुम क्यों ले जाना चाहते हो अजाब वालों? उन्होंने कहा वाज़े है कि इसने 100 लोगों का कत्ल किया इसलिए ये अजाब के काबिल है। और फिर अल्लाह अकबर अजर के फरिश्तों ने कहा इसलिए कि ये तौबा की नियत से अल्लाह वालों की बस्ती की तरफ जा रहा था इसलिए हम इसको लेकर जाएंगे। अब बताएं इस पर तो अगर तौबा ही सिर्फ इसमें है और दूसरी कोई चीज नहीं है तो फैसला तो नियत पर हो गया, इन्नमल आमालु बिन्नियात, लेकिन जलवा किसी और तरफ भी खींचा जा रहा है। इरशाद होता है एक
काम करो, इसकी लाश जहां पर पड़ी हुई है वहां से लेकर इसके घर तक का फासला नापा जाए, और इसकी लाश जहां पड़ी है वहां से लेकर अल्लाह वालों की चौखट नापी जाए। अगर ये घर से करीब है तो जहन्नम में, और अगर ये अल्लाह वालों से करीब है तो जन्नत में। अब मुझे बताएं, तौबा की फजीलत का इनकार नहीं, लेकिन अगर घर से करीब है तो जहन्नम में क्यों जा रहा है? तौबा की नियत काम क्यों नहीं आ रही है? अगर सिर्फ तौबा है तो नियत तौबा काम क्यों नहीं आ रही है? अभी तौबा नहीं किया, नियत तौबा किया और कहा जा रहा है नापो नापो, और उसके बाद जब नापा गया कुदरत ने इरशाद फरमाया, मशीयत की तरफ से ऐलान हुआ, जमीन सिमट जा और इसको अल्लाह वालों की चौखट से करीब कर दे। और हुआ ये, जब वो अल्लाह वालों की चौखट से करीब हुआ तो वलियों की चौखट की कुर्बत उसे जन्नत तक ले गई। अब बताओ, जब बनी इसराइल के औलिया की कुर्बत इतने बड़े मुजरिम को जन्नती बना सकती है, तो फिर मोहम्मद रसूलुल्लाह की उम्मत के औलिया जो वली भी हो और आले नबी भी हो, फिर उनकी निस्बतें कहां तक ले जा सकते? सरकार गौसे आजम, सरकार गरीब नवाज, सरकार साबिरे पाक, ये अल्लाह वालों की अजमत है, ये अल्लाह वालों की बुजुर्गी है और ये सिहा में मौजूद है। अब आप मुझे बताएं कि वलियों की अजमत का ऐलान तो अल्लाह की तरफ से भी हो रहा है, रसूलुल्लाह की तरफ से भी हो रहा है, बल्कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि हदीस कुदसी में आता है, अल्लाह पाक इरशाद फरमाता है कि मुझे किसी काम के करने में तरद्दुद नहीं होता। ये बुखारी शरीफ की रिवायत किताबु ज़ुहद के अंदर है। फिर से हां आ गई, क्या हदीस कुदसी, अल्लाह पाक फरमाता है मुझे किसी काम के करने में तरद्दुद नहीं होता। तरद्दुद नहीं होता, तरद्दुद का माना क्या है? मैं अल्लाह के लिए नहीं कर रहा हूं इस माना को, लेकिन सिर्फ समझाने के लिए ताकि आपको बात समझ जाए। तरद्दुद कहते हैं ये काम करूं कि नहीं करूं, इसको क्या कहते हैं? तरद्दुद। आप सोचते यार मेरे मुझे तरद्दुद हो रहा है बच्चे की शादी करूं कि नहीं करूं, तरद्दुद तरद्दुद हो रहा है सफर करूं कि नहीं करूं, है ना? अल्लाह तो आलिमुल गैब व शहादा है, हम उसके लिए ऐसे माना नहीं करते, क्योंकि बारगाह उलूहियत का अदब भी हमारे लिए लाजिम है और सबसे बड़ी बारगाह तो वही बारगाह है। लेकिन अल्लाह पाक खुद फरमाता है हदीस कुदसी में, क्या फरमाता है? कि मुझे किसी काम के करने में तरद्दुद नहीं होता। मतलब क्या? बारिश बरसाता हूं किसी भी दिन, तरद्दुद नहीं होता। लोग कहते हैं अप्रैल में बारिश क्यों हुई? अरे तू पाबंद है अप्रैल मई का, कुदरत पाबंद है, वो मालिक को मुख्तार है, वो जब चाहे बरसा दे। अब फुला दिन ठंडी हवा क्यों चल गई? मौसम तो ये था, मौसम के तुम पाबंद हो, कुदरत का कानून मौसम का पाबंद नहीं है, वो जब चाहे हवा चलाए, जब चाहे ठंडक लाए, जब चाहे गर्मी लाए, तरद्दुद नहीं होता। अल्लाह अकबर, शान ये है, अल्लाह अल्लाह गैरत ये है, आलम ये है, शान ये है, अल्लाह अकबर बुजुर्गी ये है कि बच्चे को माँ से जुदा करता है, तरद्दुद नहीं होता। बच्चा माँ के पेट में होता है, माँ को मौत दे देता है, तरद्दुद नहीं होता। बच्चा माँ के पेट में होता है, बच्चे को मौत दे देता है, तरद्दुद नहीं होता। आबादियों को वीराने में बदल देता है, तरद्दुद नहीं होता। अल्लाह अकबर, शान वाला है, समद है, गैरत वाला है, बेनियाज है, अल्लाह अल्लाह, जिंदे से मुर्दा, मुर्दे से जिंदा पैदा करता है, तरद्दुद नहीं होता। नूह जैसे नबी के घर के अंदर किसी जहन्नमी को पैदा कर देता है किनान की शक्ल में, तरद्दुद नहीं होता। अल्लाह अकबर, फरमाया जाता है किसी काम पे मुझे तरद्दुद नहीं होता, लेकिन एक काम जब मैं करने जाता हूं तो फिर मुझे तरद्दुद होता है। मैं मफहूम के तौर पे पेश कर रहा हूं, आप इसको मुकम्मल तौर पे देखना है तो बुखारी शरीफ की तरफ आप रुख करें और उस हदीस के एंड की तरफ जाएं जिसमें यह बताया गया कि जब बंदा नवाफिल की कसरत करता है उसकी आंख हो जाता हूं, उसके कान हो जाता हूं, उसकी जबान हो जाता हूं। उसके एंड में यह रिवायत मौजूद है, उसी हदीस का आखिरी हिस्सा है। अल्लाह पाक इरशाद फरमाते हैं, हदीस कुदसी का मफहूम है, जब मैं ये काम करने लगता हूं तो मुझे तरद्दुद होता है। क्या तरद्दुद होता है? जब मैं अपने किसी वली की मोमिन बंदी
बंदे की मौत का फैसला करने लगता हूं तो उस वक्त मुझे तरद्दुद होता है। अल्लाह फरमा रहा है कि जब मैं किसी वली की उस मोमिन की मौत का फैसला करता हूं मुझे तरद्दुद होता है। क्यों तरद्दुद होता है? कि मेरे ये महबूब बंदे की मैं मौत का फैसला करूं और वो पसंद ना करे तो मुझे तरद्दुद होता है। तो मौला तू करता क्या है, अंदाजा करे तू करता क्या है। तो हदीस कुदसी में आता है अल्लाह पाक अपने फरिश्तों को उसके पास भेजता है मौत का फैसला करने से पहले, फरिश्तों को उसके पास भेजता है। कुरान ने इस मफहूम की तरफ इशारा किया है इन्नल्लज़ीना क़ालू रब्बुनल्लाह थुम्मा इस्तक़ामू ततनज़्ज़लु अलैहिमुल मलाइका अल्ला तखाफू वला तहज़नू वअबशिरू बिल जन्नति अल्लती कुंतुम तुअदून नहनु औलियाउकुम फिल हयातिद दुनिया वफिल आखिरा। अल्लाहु अकबर। अल्लाह पाक इरशाद फरमाता है बेशक जिन लोगों ने कहा हमारा रब अल्लाह है यानी ईमान लाए थुम्मा इस्तक़ामू और उस पर डट गए। पता चला वली होता कौन है? दीन पर डटने वाला वली होता है। कब्रस्तान में बैठकर चिलम और गांजा पीने वाला वली नहीं हो सकता। ये जो आपने रास्ते निकाल रखे हैं और आप बुरा मानते हैं इन बातों पर, कुरान की बात अगर सुनते हो तो कुरान कहता है इन्नल्लज़ीना क़ालू रब्बुनल्लाह थुम्मा इस्तक़ामू, जो ईमान ला करके इस्तकामत का पहाड़ बन गए, दीन पे डट गए, वो वली होते। उनकी शान क्या है? ततनज़्ज़लु अलैहिमुल मलाइका, फिर उन पर फरिश्ते नाजिल होते हैं। और मलाइका का जमा का सेगा कहा और जमा कसरत का सेगा कहा, इसलिए कि अरबी जबान का ये हुस्न है कि हर जबान में हर लैंग्वेज में वाहिद और जमा है, बस एक और एक से ज्यादा वाहिद जमा। लेकिन अरबी में यह है वाहिद है फिर तस्निया है फिर जमा किल्लत है फिर जमा कसरत है। वाहिद एक, तस्निया दो, जमा किल्लत तीन से शुरू होकर नौ पर खत्म हो जाती है और जमा कसरत नौ से ज्यादा। तो ततनज़्ज़लु अलैहिमुल मलाइका, एक दो तीन फरिश्ते नहीं आते बल्कि उन पर फरिश्तों की जमात नाजिल होती है और फरिश्तों की जमात नाजिल होकर उनके पास आकर फरिश्ते हम कलाम होते हैं, महवे गुफ्तगु होते हैं और उनसे कहते हैं अल्लाह तखाफू वला तहज़नू वअबशिरू बिल जन्नति अल्लती कुंतुम तुअदून। ऐ अल्लाह वाले खौफ मत कर, अल्लाह तखाफू डर मत, खौफ नहीं करना, वला तहज़नू न खौफ करना ना गम करना, वह अबशिरू बिल जन्नति अल्लती कुंतुम तुअदून, उस जन्नत की तू बशारत ले ले जिसका तुझसे वादा किया गया। जमीन पर वो होता है, जमीन पर वो होता है और उसको जन्नत की बशारत दी जाती, जन्नत की नेमतें बताई जाती। अल्लाह अकबर। फरिश्ते आगे क्या कहते हैं? नहनु औलियाउकुम, हम तेरे दोस्त हैं, तुझे डरने की क्या जरूरत है गम करने। फरिश्ते कहते नहनु औलियाउकुम, हम तुम्हारे दोस्त हैं, फिर दुनिया व फिल आखिरा, दुनिया में भी दोस्त है और आखिरत में, तुझे गम कर दोनों जहान में हम तेरे दोस्त हैं। अल्लाह अकबर। फिर क्या होता है? जन्नत की नेमतें, जन्नत का हुस्न। लोग जन्नत को बिरयानी और हूर पर महदूद करते हैं। अरे नादान, जन्नत को हूर और बिरयानी पर महदूद करने वालों, जन्नत में वो नेमतें हैं कि जिसका तसव्वुर दिमाग में नहीं आ सकता। वो नेमतें ना किसी कान ने सुना ना किसी आंख ने देखा। वल्लाह जन्नत की नेमतें क्या है? वरिदवानु मिनल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, खुदा की रजा सबसे बड़ी चीज है। अल्लाह अकबर। जन्नत में होगा क्या? जिस अल्लाह को बिन देखे उसके इबादत करते हो, जन्नत में खुदाबंद कुद्दूस का दीदार नसीब होगा। सहाबे किराम ने कहा या रसूल अल्लाह कैसे दीदार करेंगे? तो मेरे आका फरमाते हैं जैसे तुम चांद को देखते हो तुम खुदा का दीदार। दीदार पर यकीन है, कैफियत नहीं मालूम है, अंदाजा करें, गौर फरमाएं। तो वो फरिश्ते जन्नत की नेमतें गिनाते हैं। तो जो वली होता है वो जन्नत की नेमतें सुन के कहता है फरिश्तो ये मिलेगी कैसे? एक मुकर्रर से जन्नत सुन लो तो जन्नत पाने के लिए आदमी तड़पता है, जब फरिश्ते जन्नत सुनाते होंगे तो वो जन्नत कैसी होगी, उस जन्नत का हाल कैसा होगा?
मेरे भाइयों, जब हम किसी बाग में जाते हैं, गार्डन में जाते, तो फिर फूलों का हुस्न देख के लगता है, या अल्लाह, जब फानी दुनिया के मुरझा जाने वाले फूलों के हुस्न का ये आलम है, तो जन्नत के हुस्न का आलम क्या होगा, जन्नत के जमाल का आलम क्या होगा। अल्लाह अकबर। तो वो बंदा खुद कहता है फरिश्तों से कि बताओ ना वो जन्नत में कि नेमत नेमतें मिलेगी कैसे। फरिश्ते कहते हैं जब तक मौत की लज्जत नहीं चखते उस वक्त तक के तुम्हें यह नेमत नहीं मिलेगी। तो वो बंदा खुद कहता है फिर देर किस बात की है, जरा जल्दी करो ना, फिर देर किस बात की, जरा जल्दी करो। इधर वो बंदा खुद जाने के लिए तैयार होता है, उधर कुदरत उसके लिए मौत का फैसला करती है। ये वली की शान है। अब यहां पर आगे आ जाएं, एक तरह जब वली ऐसा है, अब आपकी तवज्जो है, जब वली ऐसा है तो वली को भी तो कोई बनाने वाला होगा ना। वली भाई हर चीज को कोई ना कोई बनाने वाला होता है, कोई ना कोई किसी ना किसी चीज की बुनियाद पे बनता है। जैसे मिसाल के तौर पे उलमा बहुत है तो आलिम कौन बनाता है, मदारिस बनाते हैं। मदारिस में शुयूखुल हदीस हदीस पढ़ा करके उसको भी हदीस का दर्श देते। तो ये दरसे विलायत मिलता कहां से, विलायत बटती कहां से है, विलायत तकसीम कहां से होती है, वली को वली बनाता कौन है। तो काजी सनाउल्ला पानीपति रहमतुल्लाह अलैह अपनी किताब तफसीर मजहरी में लिखते हैं कि दौरे आदम से लेकर आज तक जितने वली बने हैं वो सब अली के फैज से वली बने। अब जब वली की ये शान है तो शान अली क्या, वली की ये शान है तो फिर गौर करें। अल्लाह फरमाता है मुझे तरद्दुद होता है जब मैं उसकी मौत का फैसला करता। तो जब वली के ये नाज हैं तो फिर अली के क्या नाज हैं। जितने वली हुए हैं सब मौला अली के फैज से वली हुए। और एक बात आपको बताऊं, वली किसी को किसी ने कहा, किसी को किसी ने कहा, किसी को किसी ने कहा, अली उस वली का नाम है जिसको वली मुस्तफा जाने रहमत ने फरमाया, जिसकी विलायत का ऐलान मुस्तफा जाने रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया। आइए जरा उस अली की तरफ भी तवज्जो। और जो काजी साहब लिख रहे, काजी सनाउल्लाह पानीपति तफसीर मजरी में सिलसिले नक्शबंदिया के ये अजीम बतले जलील है अल्लामा काजी सनाउल्लाह पानीपति रहमतुल्लाहि ताला अलैह, वो फरमाते दौरे आदम से लेकर आज तक जिसको भी विलायत मिली है फैज अली से मिली है। तो आप मुझे बताएं, हजरत अली मुर्तजा तो पैदा हुए इस दौर में, मक्कतुल मुकर्रमा में रसूलुल्लाह के दौर में पैदा हुए, जाहिरी दौर में, उससे पहले तो अली मुर्तजा की पैदाइश नहीं थी। तो अंदाजा करो जो अली पैदा होने से पहले विलायत देने की शान रखता हो, वो पैदा होने के बाद अली मुर्तजा का मकाम क्या होगा। मेरे इमाम इमाम अहले सुन्नत सैयदी आला हजरत रहमतुल्लाहि ताला अलैह मतलउल कमरैन के अंदर मनाकिब अली मुर्तजा लिखते हैं, और किस शान से लिखते हैं जरा सुने। अल्लाह अकबर, फरमाते हैं अल्लाह अल्लाह के जन्नत और जहन्नम जिसके हाथों से तकसीम होगी। अब जरा गौर करना सुनियो, कुछ लोग ये कहते हैं कि सुन्नियों के यहां अली बयान नहीं होता। हमने कहा तुमने सच्चे सुन्नियों को सुना कब है। अल्लाह हू अकबर, मेरे इमाम अहले सुन्नत के इमाम लिख रहे, और मतलउल कमरैन से मैं रिवायत पढ़ूंगा, जहां कहीं और से रिवायत पढ़ना होगा किताब का नाम ले लूंगा, लेकिन आइए पहले मतलउल कमरैन की तरफ तवज्जो करें। अल्लाह हू अकबर, फरमाते हैं, अब जरा गौर करने, ये रिवायत कंजुल उम्माल में भी है। अगर कोई इमाम अहले सुन्नत को नहीं मानता तो उसके लिए कंजुल माल का हवाला भी है, वरना लोग ये कहेंगे कि अपने इमाम की पढ़ दी, आपके इमाम को तो मानती नहीं। मैं कहा ठीक है, कोई बात नहीं, अगर मेरे इमाम को नहीं मानते तो कंजुल माल के मुसन्निफ को तो मानते हो। वो कंजुल माल में लिखते क्या, अल्लाह अकबर, जिसके हाथों से तवज्जो करें, जिसके हाथों से कयामत के दिन जन्नत और जहन्नम बटेगी उसे अली इब्ने अबू तालिब कहते हैं। आका ने फरमाया अली तू कसीम जन्नत और जहन्नम है, जन्नत और जहन्नम का बांटने वाला है। जरा कोई मकाम अली का अंदाजा तो लगाए, वहां हजार दो हजार करोड़ दो करोड़ अरब दो करोड़ अरब दो
नहीं, जन्नती भी बेहिसाब होंगे, जहन्नमी भी बेहिसाब होंगे। जन्नत बांटने वाला भी अली है और जहन्नम बांटने वाला भी अली। अंदाजा फरमाएं, ये मेरे मौला की शान। फिर मेरे आए आका अली सलाम का फरमान मतलूल कमरैन में, मेरे इमाम लिखते हैं क्या, अली तू साकिये हौजे कौसर है, कौसर का जाम जिसके हाथों से तांगे। ठीक, वक्त हो गया, मैं अपनी बात पूरी कर लूं, फिर कभी इंशाअल्लाह ताला, फिर कभी। तो कौसर का जाम जिसके हाथों से बटे, उसको अली इब्ने अबू तालिब कहते हैं। और आपको बताऊं, मैं बहुत प्यारी एक बात रिवायत कर दूं जरा, अगर आपकी तवज्जो हो तो। लोग कहते हैं अल्लाह मुझे उस वक्त तक मौत न देना जब तक काबा न देखूं, गुंबदे खजरा न देखूं। कोई कहता है वारिस पाक का रोजा ना देखूं, कोई कहता है मखदूम साहब का रोजा ना देखूं, कोई कहता है बगदाद शरीफ ना देखूं, उस वक्त तक मौत न देना। आपको जानते हैं मुस्तफा जाने रहमत जो लामका पे जाते हैं, मोहब्बत अली का इजहार की शान से करते हैं। मतलबुल कमरैन में मेरे इमाम ने लिखा, जब अली मुर्तजा को एक लश्कर में रवाना कर रहे थे तो हुजूर हाथ उठाकर दुआ करते हैं, ए अल्लाह मुझे उस वक्त तक दुनिया से न उठाना जब तक अली का चेहरा न देख। गौर फरमाइए अली। लेकिन एक बात आखिरी आखिर में, अली मुर्तजा की मोहब्बत का ये मतलब नहीं कि आप दूसरे सहाबा की तौहीन करने लगे, ये आपके लिए बहुत भयानक है। क्यों? गौर करना, तवज्जो करना। कोई वली, कोई कुतुब, कोई अब्दाल सहाबा के बराबर नहीं हो सकता। कोई सहाबी, कोई सहाबी, फतेह मक्का से पहले वाले, फतेह मक्का के बाद वाले, कोई हमारे यहां अहले सुन्नत के नजदीक सब सहाबा हैं, सब सहाबा। ये जो आज छोकरे बात करते हैं ना कि ये नहीं और वो नहीं, हमने कहा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहदीस और कुरान जिसे सहाबी कह दें। अब अगर कोई उनको सहाबियत के जुमरे से खारिज करता है तो हम नाबालिग मुहक्किकीन की तहकीक के पाबंद नहीं है, हमने नाबालिग मुहक्किकीन का कलेमा नहीं पढ़ा है, हमने कलेमा आमिना के लाल का पढ़ा। तो अली मुर्तजा या अहलुल बैत की मोहब्बत का मतलब यह नहीं कि तुम सहाबा की तौहीन करने लगो, इससे अली भी राजी नहीं होंगे, रसूलुल्लाह भी राजी नहीं होंगे। आप मुझे बताएं, जब आका का इरशाद है मन आदाली वलीयन फकत आजंतहु बिल हर्ब, जो वली से दुश्मनी रखे अल्लाह उसके साथ ऐलान जंग करता है। तो जो सहाबी से दुश्मनी रखे, जो सहाबा से दुश्मनी रखे, इसलिए याद रखना छोकरों के कहने में मत आओ, अपने असलाफ के नक्शे कदम पर चलो। यूट्यूबरों के कहने में मत आओ, अपने बुजुर्गों के नक्शे कदम पे चलो। और जो रास्ता अहले सुन्नत का है, एतदाल का रास्ता इमाम कहते हैं, अहले सुन्नत का है बेड़ा पार। अस्हाबे हुजूर नजमो है और नाव है इतरत रसूलुल्लाह की। हुजूर के सहाबा का एहतराम करो। आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया जिसने मेरे सहाबी से अदावत और दुश्मनी रखी, अल्लाह कयामत के दिन ना उसका फर्ज कबूल करेगा ना नफल कबूल करेगा। इसलिए सहाबा की कोई तौहीन ना करना, या तो उनका जिक्र खैर से करो या उनके लिए जबान बंद रखो, खामोश रखो। अल्लाह अकबर, कयामत के दिन सब फैसले होने हैं, इसलिए अपनी जबान पर कंट्रोल करो। मेरे भाई, जिसको इस्तिंजा की सुन्नतें नहीं आती वो रसूलुल्लाह के सहाबा पे कलाम करेंगे, जिनको कलमे तैयबा का तर्जुमा नहीं आता वो सहाबा पे उंगली उठाएंगे। सहाबी कौन जिसने माथे की आंखों से रसूलुल्लाह को देखा? अरे जो ख्वाब में देख ले हम उसको सर पे उठाते हैं, तो जिसने माथे की आंखों से देखा उन सहाबा के शान का आलम क्या होगा? मेरे इमाम कहते हैं जिस मुसलमान ने देखा उन्हें एक नजर, उस नजर की बसारत पे लाखों सलाम। और फिर खुदा उनको किस प्यार से देखता है, जो आंखें हैं महवे लिकाए मोहम्मद। इसलिए सहाबा के लिए हल्की बात मत करना, हल्के जुमले मत कहना। नबी पाक का हर सहाबी हमारे लिए ताजीम और एहतराम के लायक। मेरे भाई, सहाबी तो सहाबी है, हुजूर जिस जानवर पर एक मर्तबा बैठ गए हम उस जानवर से भी अपने मां बाप से ज्यादा प्यार करते हैं।
तवज्जो करना, किसी को इत्तेफाक हो ना हो दो रोटी घर जाके ज्यादा खाए। हुजूर जिस जानवर पर एक बार बैठ जाएं, हम उस जानवर से भी अपने माँ बाप से ज्यादा प्यार करते हैं, अपनी जान से ज्यादा प्यार करते हैं, अपनी औलाद से ज्यादा प्यार करते हैं। अब ये नहीं देखा जाएगा कि कसवा ऊंटनी है, ऊंटनी से पैदा हुई है, नहीं, अब ये देखा जाएगा महबूब ने कदम किस पर रखा है, महबूब जिस पर जलवागर हुए हैं। अब वो जानवर की भी तौहीन नहीं होगी, उसका भी एहतराम होगा, उसका भी इकराम होगा। मुसलमानों, ये अदब वाला मसलक अहले सुन्नत व जमात का राह एतदाल है। यहाँ सहाबा की भी अजमत खुल खुल कर बयान होती है और अहलुल बैत की अजमत भी खुल खुल कर बयान होती है। हम ना वो लोगों में से हैं कि जो सहाबा का नाम आए तो मुंह उतार लें, और ना उन लोगों में से हैं कि नारे हैदरी सुनकर के उनका मुंह करेले की तरह हो जाए। हम तो वो लोग हैं सहाबा की अजमत भी बयान करते तो डंके की चोट पर, और जिक्र अली भी करते तो डंके की चोट पर। हमें पता है, हमें पता है कि मेरे आका ने फरमाया है अली का जिक्र इबादत है। अली कौन? अली जिसके लिए मेरे इमाम अहदीस का निचोड़ बयान करते हैं, असले नस्ले सफा वसले वजहे खुदा। यानी अगर खुदा की कुर्बत चाहते हो तो अली का दामन पकड़ लो, इसलिए हम जिक्र अली करते हैं। लेकिन फिर कह रहा हूं, जिक्र अली का मतलब ये नहीं, मोहब्बत अली पाक का मतलब ये नहीं कि सहाबा की तौहीन नहीं, हरगिज नहीं, हरगिज नहीं, तसव्वुर भी नहीं आता। तो इसलिए, और आखिरी बात कह दूं, जो जिनको सहाबा के बारे में हल्की बात करते देखो, कितना भी बड़ा हो उससे दूरी बना लो, आपकी ईमान की बेहतरी इसी में। रिश्तेदार हो, ये हो, वो, क्योंकि एक रिवायत पढ़ के बात पूरी होती है। शिफा शरीफ, काजी अयाज रहमतुल्लाह अलैह अपनी किताब शिफा में लिखते हैं, शिफा, ये वाकई दिलों का शिफा, इस किताब को पढ़ना चाहिए। इश्क रसूल के गुल बूटे पिरो दिए, उसमें लिखा है, मफहूम है उसका, मैं जो पढ़ रहा हूं, कि एक शख्स मरने लगा, उसको मौत आ रही थी, मर रहा था, लोग उसको कलेमा पढ़ने की तलकीन करते थे मगर उसकी जबान पे कलेमा जारी नहीं होता था। लोगों ने उसको बहुत कोशिश कलेमा पढ़ाने की लेकिन न पढ़ सका। जब उससे वजह मालूम की गई तो उसने कहा, मैं अबू बकर उमर के गुस्ताखों के साथ उठता बैठता था, वो खुद गुस्ताखी नहीं करता था, सिद्दीक और फारूक की शान में, सैयदना सिद्दीक के गौर फारूक आजम की शान में, वो खुद गुस्ताखी नहीं कर, जो गुस्ताखी करते थे उस टोले में, उस सर्किल में वो बैठता था। तो कहा, उनके साथ बैठने की वजह से मरते वक्त मेरी जबान पे कलेमा नहीं आ रहा है। अब आप मुझे बताएं, जो गुस्ताखों के साथ बैठे सहाबा के, मरते वक्त उसकी जबान पे कलेमा ना आए, तो जो खुद गुस्ताखियां करे, मुंह भर गालियां दे, सहाबा को हल्की बातें कहे, सहाबा के बारे में, अहलुल बैत के बारे में हल्की बातें करे, वो मरते वक्त जालिम कैसे कलेमा पड़ेगा? मरना सबको है, अल्लाह को मुंह दिखाना है। इसलिए अपनी औकात में रहें, हम अपनी हैसियत में। यार, जिनके ईमान पे खात्मे की कोई गारंटी नहीं है, वो हिसाब लेंगे सहाबा का, वो हिसाब लेंगे औलिया अल्लाह का, वो हिसाब लेंगे अहलुल बैत का, वो बातें करेंगे। मेरे भाई, जो जीम और जा में फर्क नहीं कर पाने मखरज के अंदर, वो सहाबा को गालियां दे रहे हैं। ये दौर आ गया है। इसलिए मेरी गुजारिश है, मसलक यही है, तेरे गुलामों का नक्शे कदम है राह खुदा, तेरे गुलामों का नक्शे कदम है राहे खुदा, वो क्या बहक सके जो ये सुराग लेके चले। अगर कोई जालिम आकर कहता है कि मैं सहाबा का बड़ा आशिक हूं इसलिए मैं अली को पसंद नहीं करता, तो जरा उससे पूछना, क्या गौसे पाक आशिक न थे सहाबा के? गरीब नवाज आशिक न थे? फिर ये अली अली पाक को क्यों पुकारते थे? साबिर पाक क्यों पुकारते थे, बताओ? और अगर कोई कहता है नहीं, मैं अहले बैत का आशिक हूं इसलिए सहाबा का जिक्र नहीं करना चाहता, तो उनसे पूछो, क्या गौसे पाक और गरीब नवाज को अहले बैत की मोहब्बत न थी? उन्होंने कभी सहाबा के लिए हल्के जुमले कहे? नहीं कहे। जब उन्होंने नहीं कहे तो हम क्यों कहें? एक साहब मुझसे कहने लगे, नहीं नहीं सैयद साहब, गौस पाक गरीब नवाज ने इसलिए ये बातें नहीं की कि वो उम्मत में फितना नहीं चाहते थे, इसलिए वो खामोश रहे। तो मैंने कहा, जब वो खामोश रहे तो तू भी खामोश हो जा, जब वो चुप रहे तो तू भी चुप। नहीं, उनके दिल में कुछ और था लेकिन वो चुप रहे। मैंने कहा, तो तू भी चुप हो जाना, और तू कितना बड़ा हो गया कि तुझे जीम और जा का फर्क नहीं पता, और तू गौसपाक के दिल के हालात जानने लगा,
अंदाजा तो फरमाए। इसलिए आप बुरा मत मानना, और अगर आपको हक सुनकर बुरा लगता है तो आपकी अपनी मर्जी है, लेकिन इतना याद रखना हमें सहाबा से भी बेलोस मोहब्बत करना है और अहलुल बैत से भी बेलोस मोहब्बत करना है। मिलाने के लिए नहीं कह रहा हूं, सिर्फ समझाने के लिए कह रहा हूं। एक बात बता दूं मेरे भाई, हुजूर से मोहब्बत तो ईमान है, ईमान की जान है। मजनून, मजनू, मजनू, मजनू सुना है? लैला मजनू की दास्तान लोग बड़ी बातें करते हैं किताबें। हजरत अमीर खुसरो ने तक लैला मजनू पर पूरी किताब लिखी, इतने बड़े वली ने किताब लिखी। इमाम हसन ने भी लैला मजनू का जिक्र फरमाया, बड़ी दास्तान है इनकी, हर दौर में रहे हैं इनकी दास्तान। एक दिन किसी ने मजनू को देखा कि कुत्ते के पैर चूम रहा है। मजनू क्या कर रहा है, क्या कर रहा है? कुत्ते के पैर चूम रहा है। तो कह रहे मजनू तुझे मालूम नहीं कुत्ता ये है, कुत्ता कुत्ते के पैर चूमता है। कहा मैं कुत्ता नहीं देख रहा हूं, ये कुत्ता मेरी लैला की गली में आता जाता है, तो जिसका ताल्लुक मेरी लैला की गली से हो फिर मैं जानवर नहीं देखता, फिर मैं तो ये देख रहा हूं कि हक है इसका कि मैं इसको चूमा करूं, क्योंकि ये नहीं देखा जाएगा, निस्बते लैला देखी जाएगी। जालिमों जब लैला की निस्बत से कुत्ते मौजज हो जाते हैं तो जिस नबी का कलमा पड़ा है उस नबी की मोहब्बत से असहाबे रसूल महबूब नहीं हो सकते, औलादे रसूल महबूब नहीं हो सकते, बल्कि ये तो लैला मजनू की दास्तान है। आइए हकायक की तरफ चलते हैं, जिसको सुनना है सुन ले और जिसको दिल में रखना है रख ले, जिसको नहीं कबूल है छोड़ दें। मीर अब्दुल वाहिद बिलग्रामी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, हजरत निजामुद्दीन औलिया महबूब इलाही रजी अल्लाह तबारक व तआला बार बार उठते हैं बैठते उठते बैठते उठते बैठते। किसी ने कहा हजरत बार बार उठ करके बैठते वजह क्या है, तो फरमाया कि एक कुत्ता है जो बाबा फरीद की गली के कुत्ते के रंग का है, उसी की खातिर मैं उठ उठ करके खड़ा होता हूं कि इस कुत्ते को मेरे पीर के कुत्ते के रंग से निस्बत है। सिर्फ रंग से निस्बत होने, लोग इसको माने ना माने लेकिन बहरहाल इश्क वालों का अपना अंदाज है, हम इश्क के बंदे हैं, क्यों बात बढ़ाई है। अल्लाह ताला से दुआ है अल्लाह हमें बुजुर्गों के नक्शे कदम पे रखे। अनाबीन और मजामीन तो बहुत जहन में आ रहे हैं लेकिन वक्त हमारा खत्म हुआ है, अल्लाह ताला कोई गलती हो तो माफ कर दे। वमा अलैना इल्लल बलाग। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।